युग युग से प्रकृति हमारी रक्षा करती आई है। इंसान उसके बदले प्रकृति को क्या दे पाया है? हमारे अंदर की अच्छाई हमें कहती है प्रकृति की रक्षा करो, और बुराई हर दिन इसकी विनाश करने में तुली हुई है, जिसका परिणाम पूरी मानव जाति को सहना पड़ रहा है।